क्या आप भी मेरी तरह सर्दी जुकाम से परेशान हैं? तो लीजिए देसी उपाय। यहाँ पर मैंने लिए हैं तुलसी जी के पत्ते, अदरक, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी। तो 1 गिलास पानी ले लेंगे, उसमें हम डाल देंगे तुलसी जी के पत्ते, डाल देंगे ये अदरक की लीव्स हैं ये भी डाल देंगे। मेरे पास थी अवेलेबल तो मैंने डाली, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अदरक, और इसमें आप ऐड कर सकते हैं विक्स। अगर नहीं है तो स्किप भी कर दीजिए, अगर हो भी तो भी स्किप कर सकते हैं, मैंने तो नहीं डाला। और लास्ट में डाल देंगे अजवाइन 1 चम्मच के करीब, और इसको बस स्टीम करेंगे। एकदम इंस्टेंट आराम मिलता है आपको सर्दी जुकाम का, नाक एकदम से खुल जाएंगे। ट्राई ज़रूर कीजिएगा।